जी वेलकम बैक। टाइपिंग टेस्ट हमारा चल रहा है। हाफिज़ इरशाद हमारे पास टाइपिंग करने के लिए आए हैं। हाफिज़ साहब आपकी भी होम रो है, ठीक है बेटा, अगर आप रेडी हैं तो स्टार्ट कर। शाबाश जी, स्टार्ट कर दिया है इन्होंने। शाबाश शाबाश। वेरी गुड हाफिज़ साहब, शाबाश, जारी रखें, बहुत अच्छे जा रहे हैं। अब हाफिज़ साहब का वो प्रेशर कम हो गया, लेकिन वाली वेरी वेल जी, वेरी गुड, ज़बरदस्त। चलें जी, 30 वर्ड जो है वो आपके आगे, ये चले बेटर है, कम अज़ कम आप पासिंग मार्क्स तक जो है वो नीचे लेकर आए, नीचे ठीक है जी। 30 वर्ड पर मिनट इनकी स्पीड आई है। 2 मिनट 2 सेकंड के अंदर इन्होंने अपना बोर्ड कंप्लीट किया है। 17 मिस्टेक थी, सारी मिस्टेक इन्होंने ठीक कर ली है, लिहाजा 30 वर्ड पर मिनट ही आपके अकाउंट होंगे।